वेलकम बैक फ्रेंड्स आई हैव अनादर वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी दिस हैज़ फाइव पार्ट्स सो टुडे वी विल डू ओनली द फर्स्ट पार्ट एंड इट विल टेक फाइव डेज इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग यू हैव टू कीप पेशेंस फॉर दी एंड इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग एट द एंड स्टार्ट वेटिंगटन एंड हीज़ कैट ये वेटिंगटन एक लड़का था उसकी कहानी है और उसकी बिल्ली की फर्स्ट पार्ट द सिटी शहर देर वॉज वंस अ लिटिल बॉय हुज नेम वॉज रिचर्ड विटिंगटन रिचर्ड विटिंगटन नाम का एक लड़का था बट एवरीबडी कॉल्ड हिम डिक लेकिन उसको सब लोग डिक बुलाते थे हीज़ फादर एंड मदर हैड डाइट उसके माता पिता मर चुके थे वेन ही वॉज ओनली अ बेब बेब मतलब छोटा बच्चा जब वो अभी छोटा था तब उनकी मृत्यु हो गई थी मम्मी मदर और माता और पिता की एंड द पीपल हु हैड द केयर ऑफ़ हिम वर वेरी पुअर और जिन लोगों के पास वो रह रहा था जो उसकी देखभाल कर रहे थे वो बहुत गरीब थे डिक वॉज नॉट ओल्ड इनफ टू वर्क अभी वो इतना उसकी उम्र नहीं थी इतना बड़ा नहीं हुआ था कि काम कर सकता एंड सो ही हैड अ हार्ड टाइम ऑफ इट इंडीड इंडीड होता है सचमुच असल में वाकई उसका समय बहुत ख़राब था समाइम्स ही हैड नो ब्रेकफस्ट कई बार उसे नाश्ता भी नहीं मिलता था एंड समटाइम्स ही हैड नो डिनर और कभी रात को खाना नहीं मिलता था एंड ही वॉज ग्लैड एट एनी टाइम टू गेट अ क्रस्ट ऑफ ब्रेड क्रस्ट होती है ऊपर वाली जो डार्क कलर की पपड़ी होती है ब्रेड के ऊपर उसको क्रस्ट बोलते हैं कभी उसको वो भी मिल जाती तब भी उस उससे भी खुश हो जाता वो कभी भी मिल जाती उसको और ए ड्रॉप ऑफ मिल्क एक बूंद दूध की भी यानी कि कभी भी मिल जाए हमेशा भूखे होता था तो इसलिए नाउ इन द टाउन वेयर डिक लिव्ड अब ऐसा हुआ कि जिस छोटे शहर में टाउन में वो रहता था डिक द पीपल लाइक्स टू टॉक अबाउट लंडन लोग लंडन के बारे में बातें करना बहुत पसंद करते थे नन ऑफ देम हैड एवर बीन टू द ग्रेट सिटी उनमें से कोई भी उस महान शहर में बड़े शहर में नहीं गया था बट दे सीम्ड टू नो ऑल अबाउट द वंडरफुल थिंग्स विच व टू बी सीन देअर लेकिन वो ऐसा लगता था सीम मत मतलब प्रतीत होता था कि जैसे उसे उन्हें सब कुछ पता था अद्भुत चीज़ों के बारे में जो वहाँ पर देखी जा सकती थी दे सेट देट ऑल द फॉक्स हु लिव्ड इन लंडन वर फाइन जेंटल मैन एंड लेडीज़ के सब लोग फॉक मतलब पीपल जो वहाँ रहते हैं वो सब जेंटल मैन और लेडीज़ हैं अच्छे कपड़े पहनने वाले और अच्छे स्वभाव वाले जेंटलमैन और लेडीज ऐसा बोलते हैं इंग्लिश में दैट देर वॉज सिंगिंग एंड म्यूजिक देर ऑल डे लॉन्ग ये मैंने अंडरलाइन इसलिए किया है इसको कि देखो एक लाइन में देर दो बार हो सकता है तो कई लोगों को डाउट होता है तो ये उनके लिए है प्रूफ के रूप में और ये बुक बहुत अच्छी स्टैंडर्ड की बुक है तो इसमें कोई डाउट नहीं है दैट देर वर देर वॉज सिंगिंग एंड म्यूज़िक देर देखो दो बार देर आ गया ऑल डे लॉन्ग के कुछ लोग ये भी मानते थे कि वहाँ पर सारा दिन म्यूजिक संगीत चलता रहता है और डांस चलता रहता है म्यूजिक चलता रहता है दैट नो बडी वॉज एवर हंग्री देयर कभी वहाँ कोई भूखा नहीं रहता एंड नो बडी हैड टू वर्क और किसी को काम नहीं करना पड़ता एंड दैट द स्ट्रीट्स वर ऑल पेवड विद गोल्ड और सड़कों पर सोना बिछा हुआ है ऐसा वो मानते थे डिक लिसन्स टू ऑल दीज स्टोरीज डिक इन डिकियों को सुनता एंड विश्ड दैट ही कुड गो टू लंडन और वो इच्छा होती उसके अंदर उसका दिल करता कि कभी वो भी जाएगा लंडन वन डे अ बिग वैगन ड्रॉन बाय एट हॉर्सेस, एक बड़ी गाड़ी आई वहाँ पे आठ घोड़ों घोड़े जिसको खींच रहे थे ऑल विद बैल्स ऑन देयर हैड्स घोड़ों के सिर पर घंटियाँ लगी हुई थी ड्रॉव इन टू द लिटल टाउन उस छोटे शहर में आया वो गाड़ी आई बैलगाड़ी घोड़ा गाड़ी डिक द वैगन डिक ने उसको देखा स्टैंडिंग बाय द इन जब वो गाड़ी सराय के पास खड़ी हुई थी एंड ही थॉट दैट इट मस्ट बी गोइंग टू द फाइन सिटी ऑफ लंडन तो उसने सोचा कि यह जरूर उस सुंदर शहर लंडन जाएगी ये जा रही होगी व्हेन द ड्राइवर केम आउट जब ड्राइवर बाहर आया सराय से एंड वाज रेडी टू स्टार्ट और चलने ही वाला था द लैड लड़का रैन अप भाग करके उसके पास आया एंड आस्क्ड हिम और पूछा इफ ही माइट वॉक बाय द साइड ऑफ द वैगन कि क्या वो गाड़ी के साथ-साथ चल के चल चल के जा सकता था द ड्राइवर आस्क्ड हिम सम क्वेश्चंस ड्राइवर ने उसका कुछ सवाल पूछे एंड व्हेन ही लर्नड और जब उसे ये पता चला हाउ पुअर डिक वाज कि डिक कितना गरीब था एंड दैट ही हैड नाइदर फादर नॉर मदर कि उसके मां-बाप नहीं है ना मां ना पिता ना मां ना मा और ना पिता ही टोल्ड हिम दैट ही माइट डू एज ही लाइकड उसने उसको उसको लड़के को बोला कि वो जो चाहे कर सकता है उसे खुद दया आ गई नेक्स्ट पेज इट वॉज़ ए लॉन्ग वॉक फॉर द लिटल लैड छोटे लड़के के लिए यह बहुत लंबी यात्रा थी पैदल चल के बट बाय एंड बाय पर फिर भी धीरे धीरे करके ही केम टू द सिटी ऑफ लंडन वो लंडन पहुँचा पहुँच गया ही वॉज इन सच हरी वो इतनी जल्दी में था टू सी द वंडरफुल साइट्स साइट्स होते हैं दृश्य अद्भुत दृश्य देखने की दैट ही फॉर गो टू थैंक द ड्राइवर ऑफ द वैगन कि वो ड्राइवर को थैंक यू धन्यवाद कहना भी भूल गया ही रैन एज फास्ट एज ही कुड जितनी तेज भाग सकता था भागा फ्रॉम वन स्ट्रीट टू अनदर एक गली से दूसरी गली में ट्राइंग टू फाइंड दोज वर पेव्ड विद गोल्ड के सोने से बिछी हुई सड़कें कहाँ पर हैं हीड वंस सीन अ पीस ऑफ मनी दैट वॉज गोल्ड कभी उसने एक बार एक सोना सोने का सिक्का देखा था एंड ही न्यू दैट इट वुड बाई अ ग्रेट डील ग्रेट मैनी थिंग्स उसे पता था कि इससे बहुत सारी चीज़ें खरीदी जा सकती थी एंड नाउ ही थाट दैट इफ़ ही कुड गेट ओनली अ लिटिल बिट ऑफ द पेवमेंट और अगर सड़क पर बिछी हुई पत्थरों में से सोने का एक भी अगर उसे मिल जाता ही वुड हैव एवरी थिंग दैट ही वॉन्टिड तो जो चाहता वो खरीद सकता था पुअर डिक रैन टिल ही वॉज सो टायर्ड वो तब तक भागता रहा जब तक थक नहीं गया इतना थक गया दैट ही कुड रन नो फारदर कि वो उससे ज़्यादा दूर भाग नहीं सकता था इट वॉज़ ग्रोइंग डार्क अंधेरा हो रहा था एंड इन एवरी स्ट्रीट देर वॉज ओनली डर्ट सभी गलियों में सिर्फ मिट्टी मिट्टी थी इंस्टेड ऑफ गोल्ड सोने बजाय सोने के ही सेट डाउन इन अ डार्क कॉर्नर एक अंधेरे कोने में बैठ गया एंड क्राइड हिमसेल्फ टू स्लीप और रोते रोते सो गया वेन ही वॉक अप नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह जब वो जागा ही वॉज वेरी हंग्री उसे बहुत भूख लगी थी और आज तो ब्रेड का वो ऊपर वाली परत भी नहीं थी खाने के लिए. गोल्डन पेमेंट्स सारी वो सड़कों पर सोने का भूल गया एंड ओनली ऑफ फूड सिर्फ भोजन के बारे में सोचने लगा ही वॉकड अबाउट फ्रॉम वन स्ट्रीट टू अनदर एक गली से दूसरी गली चलता गया एंड एट लास्ट ग्रीव सो हंग्री फिर इतना भूखा हो गया वो दैट ही बिगैन टू आस्क दोज होम ही मेट जो रास्ते में मिले उनसे मांगने लगा टू गिव ही ए पैनी एक पैनी उनका सिक्का होता है इंग्लैंड का एक पेनी दे दो टू बाय समथिंग टू ईट ताकि वो कुछ खरीद कर खा सके गो टू वर्क यू आइडल फैलो आइडल होता है बेकार काम करो बेकार इंसान सेड देम उनमें से कुछ ने कहा एंड द रेस्ट और बाकी पास्ट हिम बाय उसके पास से गुजर गए विदाउट इवन लुकिंग एट हिम उस पर देखे बिना भी आई विश आई कुड गो टू वर्क काश मैं काम के लिए जा सकता कोई काम कर सकता सैड डिक टिक ने कहा दैट्स ऑल फॉर टुडे सेकेंड पार्ट वी विल डू टूमोरो सो कीप वेडिंग कीप इंजॉइंग कीप लर्निंग बाय बाय टेक केयर